एट ग्रुप ऑफ एजुकेशन में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे सर्दी व जुकाम से बचने के लिए काढ़ा किस तरह तैयार किया जाता है, हम उसको कैसे बनाते हैं, उसकी क्या विधि है, उसमें क्या क्या सामग्री चाहिए, वो सब हम आपको अभी इसमें बताने जा रहे हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम इसमें डालेंगे आधा कप पानी। उसके बाद हम इसके अंदर सामग्री है वो हम आपको बता रहे हैं। सबसे पहले इसके अंदर हम डालेंगे 1 चम्मच धनिया। 1 चम्मच हम धनिया लेंगे, इसको पानी के अंदर डाल देंगे। सबसे पहले गैस को थोड़ा धीरे कर देंगे। 1 चम्मच धनिया के बाद में हम इसके अंदर लौंग है, 1 लौंग है, उसको हमने पिसा हुआ रखा है। काली मिर्च है 4, उसको हमने पिसा हुआ है काली मिर्च को। और ये ब्राह्मी की गोली, जिसको हम कस्तूरी गोली बोलते हैं, वो कस्तूरी गोली है 4, उसको भी हमने पीस के रखा हुआ है, कस्तूरी गोली को भी। और इसके अलावा हमने यहाँ रखा हुआ है सौंठ का पाउडर। सौंठ के पाउडर की जगह आप इसके अंदर अदरक भी ले सकते हैं। ये कस्तूरी गोली जो है बाजार के अंदर मिलती है, आपको 5-10 रुपए के बीच में मिल जाएगी। तो ये इसको कस्तूरी गोली है, ये इसके छोटी छोटी आती है गोली, इसके अंदर बाजार में आसानी से मिल सकती है। ये कस्तूरी गोली वैसे भी हम इसको जुखाम के अंदर और श्वसन के अंदर, हमारा अस्थमा है, सांस की प्रॉब्लम है तो और अपच है, उसके अंदर भी ये कस्तूरी गोली हमारे काम में आती है। तो हम इसको कई उपयोग ले सकते हैं कस्तूरी गोली का। तो जुखाम के अंदर अगर हमें ज्यादा खांसी आ रही हो तो भी हम इसको मुंह के अंदर डाल के रात को सो जाएं तो भी हमारे काफी कारगर सिद्ध होती है। तो दोस्तों हमने इसके अंदर इन सब चीजों को पीस के हमें इसने रखा हुआ है पाउडर के अंदर। और साथ में है इसमें तुलसी के पत्ते, 5 से 7 तुलसी के पत्ते हैं, उसको हम एक एक करके इसके अंदर डालेंगे। अब हम इसको जो गरम हमने इसमें लगा हुआ है, इसके अंदर हमने सभी चीजें डाल दी है। अब इसके अंदर हम 1 चम्मच चीनी डाल देंगे। चीनी अपनी स्वाद के अनुसार हम डाल सकते हैं इसके अंदर, जितना आपको मीठा आपको चाहिए, तो जितना भी हमें अपना स्वाद है आपका, कम मीठा तो कम चीनी डाल सकते हैं, और अधिक मीठा पीना चाहें तो अधिक चीनी डाल सकते हैं। अब हम इसको काफी देर तक उबलने देंगे। उबलने के बाद में हम इसके अंदर अपनी स्वेच्छा के अनुसार थोड़ा दूध भी डाल देंगे। अब हमारा दूध और पानी दोनों मिला के लगभग हमारा 1 कप से थोड़ा कम है। हम इसको इतना उबालेंगे कि ये आधा कप से ही भी कम रहे। फिर इसको हमें उबलने के बाद अच्छा सा इसको उबालना है काफी देर तक। उबलने के बाद में हमें इसको छानना है। इसको कम से कम हमें 5 से 7 मिनट तक उसको अच्छे से उबालना है। अब हम इसको उबालने के अच्छे से उबालने के बाद में हम इसको छान लेंगे। ये हमारा आधा कप काढ़ा हुआ है। तो इस प्रकार देखा आपने दोस्तों, ये हमारा एक काढ़ा तैयार हो गया है। ये लगभग आधा कप है। अब थोड़ा इसको ज्यादा उबालेंगे तो ये थोड़ा कम रहेगा। तो हमें जितना ज्यादा उबालेंगे उतना ही हमारा ये फायदेमंद होगा। अच्छे से उबालना, इसको उबालकर इसको छान के और इसको हम कप में रख लेंगे। और इसको चाय की तरह पीना है, हमें चाय कॉफी की तरह हमें इसको पीना है गरम गरम। और पीने के बाद में हमें इसको ओढ़ के, चादर से हमें इसको ओढ़ के हमें सोना है, ताकि हमारे शरीर के अंदर पसीना निकले। जितना हमारा शरीर के अंदर पसीना निकलेगा उतना ही ज्यादा ये कारगर सिद्ध होगा। और हमारा जुकाम है, अगर हमारा कफ कच्चा है शरीर के अंदर तो कफ पक जाएगा, हमारा कफ निकलना शुरू हो जाएगा और जुकाम में जल्दी आराम मिलेगा।
तो इस तरह देखा दोस्तों आपने, हमने आज सर्दी जुकाम से बचने के लिए काढ़ा तैयार किया। अगर दोस्तों हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप हमें लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और आपने अगर पहली बार देखा है तो इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।